talk about yesterday's weather. Weather of yesterday was very windy and cloudy and rainy. We enjoyed a lot. Look at this fresh leaves and flowers. We enjoy in rain with friends. We loved. कल का मौसम देखिए, कितने बादल हैं और बारिश थी और हमने अपने दोस्तों के साथ बहुत इन्जॉय किया, बहुत इन्जॉय किया। हमने बारिश में नहाए इकट्ठे मिलकर और मौसम को खूब इन्जॉय किया। गर्मियों की बारिश और सुहाना मौसम और सरसब्जा हरियाली और दोस्तों के साथ गपशप, दोस्तों की तो बात ही अलग है।